मौसम जैसे ही बदलता है और चेंज आने लग जाता है तो हमारे ज़्यादातर घरों में कोल्ड होना ही होता है। और यह इसी के चलते सर्दियों के लिए सबसे अच्छा होता है सीरा। सीरा यह एक रामबाण की तरह है जिसे हम ठंडियों में आसानी से बनाकर घर में पी सकते हैं। यह दिन भर में हम 3 बार पिएंगे तो जो भी हमें कोल्ड होता है, सिर में दर्द, खांसी, जुकाम, गले में खराश, इन सभी चीज़ों के लिए बहुत ही ज़्यादा फ़ायदेमंद होता है। और इससे क्या होता है कि हम डॉक्टर के पास भी बहुत ही कम जा पाएंगे और यह आसानी से हम घर पे बनाकर पी सकते हैं। हेलो फ्रेंड, वेलकम टू माय चैनल। आज हम सीरा बनाने जा रहे हैं। यह बहुत ही कोल्ड के लिए बहुत ही ज़्यादा फ़ायदेमंद है। चलिए फिर बनाते हैं। सीरा बनाने के लिए मैंने यहाँ एक पैन लिया है जिसे मैंने गैस ऑन करके रख दिया है गर्म होने के लिए। अब हम इसमें लेंगे 2 चम्मच के करीबन घी। ये देखिए 2 चम्मच हमने घी लिया है। घी को हम थोड़ा गर्म कर लेते हैं। इसमें हम लेंगे 1 चम्मच। हमारा गर्म हो गया है। इसमें हम 1 चम्मच के करीबन लेंगे बेसन। ये 1 चम्मच ही हमने लिया है और इसे हम अच्छी तरह से भून लेंगे। बराबर चलाते हुए हम इसे अच्छी तरह से भूनेंगे। इसको हम अच्छी तरह से भूनेंगे ताकि बेसन का जो कच्चापन है वो अच्छी तरह से निकल जाए। ये देखिए, इसको बराबर हम कंटिन्यू चलाते रहेंगे और बेसन को अच्छी तरह से भून लेंगे। अब हम बेसन में डालेंगे चुटकी भर यानी 1/4 के चम्मच, छोटे चम्मच के हिसाब से हल्दी पाउडर, और इसे भी हम अच्छी तरह से मिला लेंगे और इसे भी हम भून लेंगे थोड़ा। बेसन और हल्दी को हमने अच्छी तरह से भून लिया है। अब हम इसमें डालेंगे 1 गिलास दूध। ये देखिए, मैंने 1 गिलास दूध लिया है और इसे मैं इसमें डाल रही हूँ। और इसको फिर से हम मिलाएंगे। इसको हम बराबर चलाते रहेंगे ताकि जो ये बेसन है वह हमारा दूध में अच्छी तरह से मिल जाए, घुल जाए और ये जो लम्स है वो भी हट जाएंगे। देखिए, हमारा दूध जो है अभी वाइट वाइट सा दिख रहा है, लेकिन जब इसमें उबाल आएगा तो ये धीरे धीरे पीला हो जाएगा। इसमें हमने बेसन का यूज किया है। बेसन हमारे लिए बहुत ही ज़्यादा फ़ायदेमंद है, ये तो आप सभी को पता ही है ना। इससे हमारी हड्डियों में मजबूती भी बनी रहती है और जुकाम खांसी के लिए भी यह हल्दी जो है बहुत ही हमें फ़ायदेमंद है हमारे लिए। और गुड़ की तो खैर कोई बात ही नहीं है, गुड़ भी उतना ही हमारे लिए फ़ायदेमंद है। इसमें जो भी इंग्रेडिएंट्स हम डाले हैं वो टोटली हमारे शरीर के लिए बहुत ही ज़्यादा फ़ायदेमंद है। इससे हमारे खांसी, जुकाम, अगर शरीर में जैसे थोड़ा बहुत थकान, ये भी दूर हो जाता है। और कोल्ड में तो इसे हमें पीना ही चाहिए हमेशा बनाकर बराबर। अगर किसी को ज़्यादा कोल्ड है तो आप इसे दिन में 3 बार ज़रूरी से बना कर दें ताकि खांसी, जुकाम, सर्दी से उसे बहुत ही जल्दी लाभ मिलेगा। ये देखिए, अब आप धीरे धीरे देख रहे होंगे कि हमारे दूध का कलर जो है चेंज हो रहा है, पीला हो रहा है। अब हम इस स्टेज पर हम इसमें डालेंगे गुड़। हमने 1 चम्मच के करीबन लिया है और इसे भी हम इसमें अच्छी तरह से मिला लेंगे ताकि हमारा जो सीरा है बहुत ही टेस्टी बने। अगर आप इसमें चाहे तो ड्राई फ्रूट्स भी डाल सकते हैं, काजू, बादाम, किशमिश, यह भी डाल सकते हैं। और इसे अगर आप चाहें तो इसे पानी से भी बना सकते हैं। इसमें दूध के बदले में आप 1 गिलास पानी डाल दीजिए। बस देखिए, हमारा सीरा बन जाएगा।
देखिए हमारे शीरा में उबाल आ गया है दूध में। ये देखिए इसका कलर भी आप देख सकते हैं, बिल्कुल चेंज हो गया है। इसको ज़्यादा हम नहीं उबाल लेंगे, इसको बस 3 से 4 उबाल आने तक हम इसको अच्छी तरह से उबाल लेंगे। गैस की फ्लेम को हमने थोड़ा सा मीडियम रखा है, लेकिन हम बेसन को भूनते टाइम में बिल्कुल लो फ्लेम पर ही बेसन को हमने भुना है। यह देखिए शीरा हमारा बन गया है। चलिए गैस की फ्लेम को हम बंद करते हैं और इसे किसी कप में निकाल लेंगे। चलिए इसे कप में निकाल लेते हैं। यह देखिए शीरा हमारा बहुत ही अच्छा बना है। और इसे हम गर्मा गर्म ही पिएंगे। शीरा में हमने 1 इलायची कूट कर डाला है और थोड़े से हमने काजू ऊपर से इसको गार्निश किया है और थोड़े से हमने डाला है ये नारियल के पीस। ये देखिए फ्रेंड्स हमारा शीरा बनकर तैयार हो गया है। यह बहुत ही टेस्टी बना है और यह कोल्ड के लिए बहुत ही ज़्यादा फ़ायदेमंद है। अगर आप सभी को मेरा यह वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ मेरे इस वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। थैंक यू।